أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم. ساتویں پارے میں سورہ مائدہ کی آخری آیتیں 116 سے 120 تک پڑھی گئیں. غرض جب یہ احسانات یاد دلا کر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ خدا کے سوا مجھے اور میری ماں کو بھی خدا بنا لو؟ تو جواب میں عرض کرے گا کہ سبحان اللہ، میرا یہ کام نہ تھا کہ وہ بات کہتا جس کے کہنے کا مجھے حق نہ تھا. اگر میں نے ایسی بات کہی ہوتی تو آپ کو ضرور علم ہوتا. آپ جانتے ہیں جو کچھ میرے دل میں ہے اور میں نہیں جانتا جو کچھ آپ کے دل میں ہے. آپ تو ساری پوشیدہ حقیقتوں کے عالم ہیں. میں نے ان سے اس کے سوا کچھ نہیں کہا جس کا آپ نے مجھ کو حکم دیا تھا، یہ کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. میں اسی وقت تک نگران تھا جب تک کہ میں ان کے درمیان تھا. جب آپ نے مجھے واپس بلا لیا تو آپ ان پر نگران تھے، اور آپ تو ساری ہی چیزوں پر نگران ہیں. اب اگر آپ انہیں سزا دیں تو وہ آپ کے بندے ہیں، اور اگر معاف کر دیں تو آپ غالب اور دانا ہیں. تب اللہ فرمائے گا، یہ وہ دن ہے جس میں سچوں کو ان کی سچائی نفع دیتی ہے. ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، یہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے، یہی بڑی کامیابی ہے. زمین اور آسمانوں اور تمام موجودات کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. قیامت کا انتہائی ہولناک دن، اور وہاں پر اللہ کے تمام بندوں کی پیشی. عام بندے، امتی تو عام بندے ہیں، لیکن قرآن مجید میں پیغمبروں سے جو باز پرس ہوگی اس کا ذکر کیا گیا ہے.
और ये हर इंसान को बहुत ज़्यादा चौकन्ना कर देने वाली बात है। लोग समझते हैं कि जो अल्लाह वाले हैं वो हमको बचा लेंगे, लेकिन हकीकत यह है कि जो अल्लाह वाले हैं वो ख़ुद अल्लाह से बहुत डरते हैं और बहुत लरजते हैं। जिसका मर्तबा अल्लाह के नज़दीक जितना ऊंचा और बुलंद है वो अल्लाह से उतना ज़्यादा डरता है। एक बात आम तौर पर हम लोग सुनते हैं मारिफत का लफ्ज़। मारिफत क्या है, अगर बिल्कुल आसान और सहल अंदाज में आप इसको समझना चाहें तो इसका मतलब है पहचान, अल्लाह को पहचानना, मारिफत इलाही, अपने माबूद को पहचानना। सबसे अफसोसनाक सूरत हाल इंसान के लिए यही है कि वो बहुत सारी चीज़ों को जानना चाहता है लेकिन अपने रब को सही मानों में नहीं जानना चाहता। खुदा की पहचान अगर इंसान को हो जाए कि उसकी ज़ात कैसी है, उसकी सिफात कैसी हैं, उसकी पकड़ कैसी है, उसका गुस्सा कैसा है, उसका गैस कैसा है, उसका अजाब कैसा है, उसका जहन्नम कैसा है, उसकी जन्नत कैसी है, उसके फरिश्ते और मलाइक कैसे हैं, वो कैसे फरमा बरदार हैं, उसके पैगंबर कैसे हैं, और ज़मीन और आसमान, चांद और सूरज और सारी कायनात और आलम बाला किस तरह का है, उसने इसको कैसे पैदा किया, कैसे उसका वजूद बख्शा, किस तरीके से वो इस सारी कायनात का निज़ाम चला रहा है, ये पहचान अल्लाह के बारे में अगर इंसान को हो जाए तो इंसान जब सही रास्ते पर आता है। इंसान सबको पहचानना चाहता है लेकिन अगर खुदा को पहचानना नहीं चाहता, जैसा उसका जाहो जलाल है, जैसा उसका जलाल व जबरूत है, जैसा उसकी पकड़ है, जैसा उसकी मग़फ़िरत है, जैसे उसकी माफ़ी है, जैसे उसकी कुदरत है, इसको अगर इंसान समझ ले तो फिर इंसान तब कहीं जाकर तौहीद के सही रास्ते पर आ सकता है। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, ये सब जानते हैं, और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपना बहुत ज़बरदस्त तारुफ कराया। हम इस बात से वाकिफ हैं कि कुरान मजीद में जो सबसे बड़ी सूरत है सूरह बकरा है। सूरह बकरा की 286 आयतें हैं, 286 के जो 3 डिजिट हैं इसमें 86 को पकड़ लीजिए, 2 को छोड़ दीजिए, फिर उसके बाद लास्ट के 6 को पकड़ लीजिए, 28 को, लास्ट के 6 को छोड़ दीजिए, 28 को पकड़ लीजिए, 28 + 86, ये फार्मूले को इस्तेमाल कीजिए, बड़ी आसानी से आप याद रख सकते हैं। सूरह बकरा की आयतें 286 हैं, 286 में से पहली डिजिट आप छोड़ देंगे 2, तो 86 सूरे एक तरफ, और लास्ट डिजिट छोड़ देंगे तो 28 सूरे एक तरफ, 28 + 86 114। अब ये आपको जहन में रहना चाहिए कि 86 सूरे जो हैं वो मक्की सूरे, और 28 सूरे जो हैं वो मदनी हैं। मदनी सूरतों में अहकामात हैं और मक्की सूरतों में अकीदा है, अकीदा भी अकीदे तौहीद है बड़ी मजबूती के साथ। 86 मक्के के हैं, तो आप नंबर ऑफ सूरों को अगर देखेंगे तो ज्यादा सूरों की तादाद तौहीद की तालीम पर मबनी है। अल्लाह को एक जानो, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह के सामने अपनी हाजतें पेश करो, वही तुम्हारी दुआओं का सुनने वाला है, वही तुम्हारी हाजतों का पूरा करने वाला है। इबादत के लायक उसी की ज़ात है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, वो एकता है, वाहिद है, वही एक माबूद है, उसका कोई बाप नहीं है, उसका कोई बेटा नहीं है, उसका कोई हमसर नहीं है, उसके कोई बीवी बच्चे नहीं हैं, ये सारे मजामीन। फिर इसके साथ साथ अकीदे आखिरत, आखिरत क़यामत कायम होगी,
वो इस कायनात का मालिक है, वो जब तक चाहेगा इस दुनिया को, इस कायनात को कायम रखेगा, और एक दिन वो ज़रूर लाएगा कि सारी कायनात को तबाह व बर्बाद करके तहस नहस कर देगा, हर शय को हलाक कर देगा, सब हलाक हो जाएंगे। फिर उसके बाद सिर्फ हलाक करके छोड़ देगा नहीं, फिर दोबारा ज़िंदा करेगा और अपने सामने खड़ा करेगा और हर एक से उसका हिसाब लेगा। बाजपुरस होगी हर एक की, पैदाइश से लेके मौत तक, पहली सांस से आखिरी सांस तक। ये एक एक चीज़ का ऐलान कुरान मजीद में बहुत वजाहत के साथ, बहुत तफसील के साथ, बड़ी ताकीद के साथ अकीदे तौहीद और अकीदे आखिरत के ऊपर 86 सूरतों में अल्लाह ताला ने बयान किया है। और फिर उसके बाद जो 28 सूरे हैं उसके अंदर अहकामात हैं। अब जो हमारे सामने हैं सूरे माईदा है, सूरे माईदा का आखिरी रुकू है। आखिरी रुकू में एक ऐसा मंजर अल्लाह ताला ने हमारे सामने पेश किया है कि अपने एक जलीलुल कदर, उलुल आज़म, मोजज़ाती तौर पर पैदा होने वाले पैगंबर, जिनको ख़ुद अल्लाह ताला ने बेशुमार मोजज़ात अता किए। मोजज़ात में एक बहुत बड़ा मोजज़ा ये होता है कि आदमी कोई मर जाए तो उसको ज़िंदा करके दिखा दे, किसी की बिनाई ना हो। आज के दौर में तो ऑपरेशन वगैरह की बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये उस ज़माने की बात है जबकि मेडिकल फैसिलिटीज़ इतनी नहीं थी, मेडिकल साइंस इतनी तरक्की पर नहीं थी। और उस वक़्त अगर किसी अंधे को बीना बना देना कोई मामूली काम नहीं था, और आज भी नहीं है दरहकीकत देखा जाए। ये साइंस और मेडिकल इन्वेस्टिगेशन जो होते हैं वो पॉसिबिलिटीज़ को तलाश करते हैं कि भाई कहाँ पॉसिबिलिटी है कि आपका इलाज हो सकता है, और जहाँ पॉसिबिलिटीज़ नहीं दिखती हैं तो वहाँ मेडिकल साइंस भी खामोश हो जाती है, बेबस हो जाती है। तो आज भी बेशुमार ऐसे लोग हैं, इतनी एडवांस साइंस और ऑप्थल्मोलॉजी का डिपार्टमेंट इतने उरूज पर होने के बावजूद कई लोग आज भी बीनाई से महरूम ही रहते हैं, और बाज़ वक्त इलाज कराने जाके बीनाई से महरूम हो जाते हैं। तो चाहे कुछ भी इंसान तरक्की क्यों ना कर ले, लेकिन पैगंबर का जो मौजज़ा होता है वो सबसे एडवांस होता है। तो ईसा अलैहिस्सलाम जो बग़ैर बाप के पैदा हुए और जिनको अल्लाह ताला ने ऐसे मौजज़ात अता फरमाए थे कि वो कोढ़ी को शिफायाब कर देते थे, कोढ़ी, कोढ़ का मर्ज़ भी आज भी लाइलाज है। अब तो बहुत सारे अच्छे भले ख़ानदान के लोगों को हमने देखा है, 20-25 साल पहले अच्छी थी जिल्द उनकी, अब उनके ऊपर कोढ़ का असर हो गया तो सारी जिल्द ख़राब हो गई। और स्किन स्पेशलिस्ट कितने हैं आज के ज़माने में, कैसी कैसी दवाएँ हैं, कैसे कैसे क्रीम्स हैं, कैसे कैसे केमिकल्स हैं, इसके बावजूद उनका इलाज नामुमकिन है। तो कोढ़ी को ईसा अलैहिस्सलाम अपना हाथ फेरते थे तो अल्लाह के हुक्म से वो ठीक हो जाता था, और नाबीना के आँखों पर हाथ फेरते थे तो उसकी बिनाई वापस आ जाती थी। किसी मुर्दे को कहते कुम बिइज़्निल्लाह, उठ, अल्लाह के हुक्म से उठ के बैठ जाता था। परिंदों की शक्लें मिट्टी से बनाई जाती थी, जैसे चिकनी मिट्टी से, क्ले से बच्चे भी आज बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, उस तरह के क्ले से या मिट्टी से कोई परिंदे की शक्ल बनाई जाती, उसमें ईसा अलैहिस्सलाम फूंक मार देते तो वो परिंदा जिंदा होकर उड़ने लगता था। ये बातें इनकी उनकी सुनी हुई रिवायतों की नहीं, कुरान मजीद में वाज़े तौर पर इन्हीं अल्फाज के साथ इसका जिक्र खुद अल्लाह ताला ने किया है। ऐसे उलुल आज़म पैगंबर, ऐसे मोजज़ात के हामिल पैगंबर अल्लाह के दरबार में जब हाजिर होंगे तो अल्लाह ताला उनसे सवाल करेंगे, उन पर जिरह करेंगे, और उनकी वालदा से भी सवाल करेंगे। बीबी मरियम, जिनकी पाकी, सफाई, जिनकी इस्मत की गवाही कुरान मजीद ने तफसील के साथ दी है, और सूरह मरियम एक मुस्तकिल सूरत अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है। फिर बीबी मरियम के वालिद हज़रत इमरान के नाम से आले इमरान की एक सूरत नाजिल फरमाई। आले इमरान के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने आदम को और आले इमरान को और इब्राहिम को और उनकी औलाद को मुंतखब कर लिया है। तो आले इमरान यानी इमरान का जिक्र इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ, आदम अलैहिस्सलाम के साथ, नूह अलैहिस्सलाम के साथ किया है।
कितनी फजीलतें हैं जो बयान की जाएं, इतनी सारी फजीलतें रखने वाली ये हस्तियां दोनों, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ये जब अल्लाह के दरबार में जाएंगे तो अल्लाह ताला उनसे पूछेंगे, उनसे पूछेंगे, क्यों पूछेंगे? क्या अल्लाह को नहीं मालूम है? अल्लाह को मालूम है, लेकिन कौम के सामने अल्लाह ताला का अदल का जो उसूल है उस उसूल के तहत अल्लाह ताला पूछेंगे। देखिए, अल्लाह ताला को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, वो तो बेनियाज है, बगैर किसी सबूत के भी अल्लाह ताला किसी के ऊपर कोई हुक्म जारी कर दे तो कोई उससे पूछ नहीं सकता। लेकिन अल्लाह ताला की ये ख़ास बात है कि वो अदल कायम करने के लिए गवाहों को सामने लाते हैं, गवाहियाँ ली जाती हैं, लोगों की गवाहियाँ ली जाएंगी, कायनात की मुख्तलिफ चीज़ों की गवाहियाँ ली जाएंगी, इंसान के आज़ा व जवारे की गवाहियाँ ली जाएंगी, फरिश्तों की गवाहियाँ ली जाएंगी, उम्मतों की गवाहियाँ ली जाएंगी, पैगंबरों की गवाहियाँ ली जाएंगी। तब जब ये मुकदमा मुकम्मल होगा, जब इंसानों के जज़ा और सज़ा के फैसले सादर किए जाएंगे, ये अल्लाह का कानून है। तो इसी कानून के तहत अल्लाह ताला सब कुछ जानने के बावजूद महशर में तमाम बंदों के सामने ये बात साबित करने के लिए हज़रत ईसा और हज़रत मरियम को सामने खड़ा करके सवाल करेंगे, उसका जिक्र है। वَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, और उस वक्त को याद करो जबकि अल्लाह ताला पूछेगा, आए ईसा मरियम के बेटे, अअंत قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّي إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, क्या तुमने कहा था कि तुमको और तुम्हारी माँ मरियम को मुझे छोड़कर खुदा बना लो? क्या तुमने कहा था? अल्लाहु अकबर, ये अल्फाज जब हम पढ़ लेते हैं तो बड़ी आसानी के साथ हमारी ज़बान से अदा हो जाते हैं और सुन के कानों से गुजर जाते हैं, लेकिन ज़रा तसव्वुर कीजिए, कौन है जो अपने रब के सामने खड़ा हो सके? क्या गुजरेगी जब ये सवाल डाला जाएगा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सामने? लेकिन वो होगा, कुरान मजीद उसका शाहिद है। अल्लाह ताला पूछेगा, आए ईसा मरियम के बेटे, क्या तुमने कहा था कि तुमको और तुम्हारी माँ को अल्लाह के साथ खुदाई में शरीक कर लिया जाए? फौरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक से जवाब निकलेगा, कौल सुबहानक, कहेंगे कि अल्लाह आपकी ज़ात तो पाक है, मा यकूनु ली अन अकूल मा लैसा ली बिहक, अरे मेरे रब, मैंने तो वही कुछ कहा जो कि हक और सही था, उसके सिवा मैंने कुछ नहीं कहा। इन कुन तो कुल तो हो फ़कद आलिम था, अगर मैंने ऐसा कुछ कहा है तो आप उसको जानते ही हैं, आपके सामने कौन सी चीज़ छुपी हुई है? अगर मैंने ऐसी कोई बात कही है, इन कुन तो कुल तो हो फ़कद आलिम था, अगर मैंने ऐसा कुछ कहा है तो आप तो जानते ही हैं, तअलमु मा फी नफ्सी, मेरे दिल में क्या है वो आप जानते हैं, वला अलमु मा फी नफ्सिक, और आपके दिल में क्या है ऐ रब, मैं नहीं जानता। ईसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मेरे दिल में क्या है वो आप जानते हैं, लेकिन आपके दिल में क्या है मैं नहीं जानता। इन्नका अंता अल्लामुल गुयूब, आप तो बहुत जानने वाले हैं गैब के भी, अल्लामुल गुयूब हैं आप। मा कुल्तु लहुम इल्ला मा अमरतनी बिही, ऐ मेरे रब, मैंने तो जो कुछ आपने हुक्म दिया था वही हुक्म मैंने लोगों तक पहुंचाया है। क्या हुक्म था? अनिअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, कह लोगो अल्लाह की इबादत करो, वही मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब है, रब्बी व रब्बकुम, मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब है। मालूम यह होता है कि मेरा भी रब कहने में ईसा अलैहिस्सलाम की अब्दियत का खुलकर इजहार है। ईसा अलैहिस्सलाम भी कह रहे हैं कि मैं भी अपने रब का बंदा ही हूं, अनिअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, मैंने हुक्म यह दिया था कि अल्लाह की इबादत करो, वही मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब, व कुंतु अलैहिम शहीदम मा दुमतु फीहिम, जब तक कि ऐ मेरे रब मैं उन लोगों में रहा, उन लोगों के अकीदे और अमल की निगरानी करता रहा। फलम्मा तवफ्फैतनी कुंता अंतर रकीब अलैहिम,
फिर जब आपने मुझे वापस बुला लिया तो उसके बाद आप ही उन लोगों के निगरान हैं। कितनी सफाई के साथ, अदब के साथ, हक्कानियत को वाज़े करते हुए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुजूर जवाब पेश करेंगे। फलम्मा तवफ़ैतनी कुंत अंतर रकीब अलैहिम, जब आपने मुझे बुला लिया तो मेरी कौम पर आप निगरान थे, मेरे आपके पास आ जाने के बाद मैं निगरान नहीं था। वह अंत अला कुल्ली शैइन शहीद, हर चीज़ की शहादत तो आपके पास मौजूद है, हर चीज़ के बारे में आप गवाह काफ़ी हैं। इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक, अपनी सफाई पेश करने के बाद ईसा अलैहिस्सलाम पैगंबराना मसलहत के साथ अपने रब के हुजूर अपने गुनाहगार मुशरिक बागी उम्मतियों के सिलसिले में क्या अर्ज़ कर रहे हैं। इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक, अब यह है साफ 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 बात, अब इसके बाद आप उनको अज़ाब देंगे तो वो आपके बंदे हैं, आप उनको अज़ाब देंगे तो आपके बंदे हैं। इसमें भी वजाहत यह है कि बंदे कोई हमारे नहीं, आपके बंदे हैं, अबदियत का इजहार। वह इन तग़फिर लहुम, फिर अगर आप माफ़ कर देंगे, फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, आप माफ़ भी करेंगे तो कोई मजबूरी के तहत किसी के प्रेशर में आके मैं सिफारिश कर रहा हूँ बोल के मेरी सूरत देख के, ऐसी कोई बात नहीं है। और कीजिए, क्या फरमा रहे हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, इन तग़फिर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, आप तो ज़बरदस्त हैं, आपको कोई रोक नहीं सकता, आपके ऊपर कोई प्रेशर बना नहीं सकता, आप कोई दवा के रिकमेंडेशन भी नहीं कर सकता, कोई प्रेशर भी नहीं डाल सकता, क्योंकि आप ज़बरदस्त भी हैं और हिकमत वाले भी हैं। अगर आप माफ़ कर देते हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप अज़ाब देते हैं तो फिर ये आपके बंदे ही हैं, आपके बंदे हैं। इसके बाद तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم, आज का तो वो दिन है कि जो सच्चे हैं उनकी सच्चाई उनको काम आएगी। لهم جنات تجري من تحتها الانهار, उनके लिए जन्नतें हैं जिसके नीचे नहरें बह रही हैं। خالدين فيها ابدا, उसके अंदर वो हमेशा हमेशा रहेंगे। رضي الله عنهم ورضوا عنه, वो उनसे राजी और अल्लाह उनसे राजी और वो अल्लाह से राजी। ذلك الفوز العظيم, ये बड़ी कामयाबी। لله ملك السماوات والارض, ज़मीन और आसमान सब अल्लाह के लिए हैं। वमा फ़ीहिन, और इसके दरमियान जो कुछ है वो भी अल्लाह के लिए है। वहू अला कुल्ली शैइन क़दीर, और वो हर चीज़ पर कुदरत रखता है। अब यहाँ जो अल्लाह ताला की और ईसा अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू है उसका एक एक लफ्ज़ काबिले गौर है, और इस आपस की गुफ्तगू या अल्लाह ताला की बाज़पुर्स और ईसा अलैहिस्सलाम से जवाब तलबी और ईसा अलैहिस्सलाम की जवाबदही के ऊपर गौर किया जाए तो पता चलता है कि अल्लाह की कुदरत में, अल्लाह की इबादत में कोई शय ज़र्रा बराबर शरीक नहीं हो सकती। यहाँ मैं थोड़ी सी वजाहत करना चाहता हूँ, वो ये है, अब 11वीं का महीना चल रहा है। हज़रत शेख अब्दुल कादर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से जोहला तो जोहला है, वे पढ़े लिखे लोग, झंडा देखा झंडा लगा लिया, अरे भाई झंडा है नियाज करना है नियाज कर लिए, लिख दिया गौसे आज़म अलमदद फला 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 फला। लेकिन जो उनके सरपरस्ती करने वाले लोग हैं, जानते हैं, पढ़े लिखे हैं, इल्म रखते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, हाफिज़े कुरान भी हैं बाज़ लोग उसमें से, आलिम दीन भी हैं, क्या नहीं पढ़ा है उन्होंने, तौहीद का सबक नहीं पढ़ा, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो लोग उनकी सरपरस्ती कर रहे हैं, सही रास्ते से हटाकर अल्लाह को छोड़कर हज़रत शेख अब्दुल कादर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह को गौसे आज़म का नाम देकर उनको खुदा की खुदाई में शरीक कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा जुर्म कर रहे हैं। हज़रत गौसे आज़म या शेख अब्दुल कादर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह, चूँकि गौसे आज़म के नाम से मशहूर हैं इसलिए बोलना पड़ता वाज़ह लोगों को समझाने के लिए, तो ये हस्ती न पैगंबर है न सहाबी है,
पैगंबरों का ये हाल है, ये तो पैगंबर हैं ना सहाबी हैं, वली हैं, इससे कोई इनकार नहीं है, कोई दो राय नहीं है, सब मानते हैं कि वो अल्लाह के बहुत बड़े बहुत पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। लेकिन मन घड़त ऐसे वाकयात और किस्से उनके बारे में सुना रहे हैं बाज़ लोग, आप YouTube पे भी देख सकते हैं और उन लोगों के वाज़ो नसीहत की जो महफिलें होती है उसमें देख सकते हैं कि अब्दुल कादर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह तो हुजूर की भी मदद करते थे, पैगंबरों की भी मदद करते थे, ऐसे ऐसे वाकयात सुना रहे। वो वाकयात याद रखना और सुनाना भी बहुत बड़ा गुनाह है, खाली इशारा करके निकल रहा हूँ मैं, तो ये कितना बड़ा जुर्म है, कितना बड़ा शिर्क है। और जब पैगंबर अल्लाह के दरबार में अल्लाह की पूछताछ से बच नहीं सकते हैं तो फिर गौसे आज़म क्या करेंगे वहाँ जाके, वो भी अल्लाह के बंदे हैं। इतने बड़े पैगंबर ने जब अल्लाह ताला को जवाब दिया तो बहुत ही सफाई के साथ कहा, सबसे पहला लफ्ज़ जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, قال سبحانك اے اللہ آپ کی ذات پاک ہے، ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی کیا جتنے بندوں سے اللہ تعالیٰ اس طرح کا سوال کریں گے، کیا تم نے کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر تمہاری عبادت کی جائے؟ قرآن مجید کے دوسری آیتیں اس بات پر شاہد ہیں کہ وہ تمام معبودان باطلہ سب اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر کیے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ اس طرح کا سوال سب سے کریں گے، چاہے وہ بزرگان دین ہوں، پیغمبر ہوں، ولی اللہ ہوں، غوث اعظم ہوں، خواجہ اجمیری ہوں، گلبرگہ والے ہوں، بندہ نواز ہوں، گیسو دراز ہوں، یا یہ ہوں یا وہ ہوں، کچھ بھی ہوں، نبوت میں شیر کر رہے لوگ، رحمت آباد کے بزرگ کو بول رہے ہیں نائب نبی نائب رسول کہتے ہیں، یہ ڈپٹی کا پوسٹ رسالت میں کہاں سے آ، سمجھ میں نہیں آ رہا، کوئی پرسان حال نہیں ہے اور لوگ جا رہے ہیں، منتیں مانگ رہے ہیں اور بڑے اہتمام کے ساتھ جا رہے ہیں۔ ہم لوگ جو قرآن وغیرہ کے حلقوں سے وابستہ ہیں تو الحمدللہ تھوڑے ہمارے عقائد درست ہونے کی وجہ سے اور اپنے گھروں پہ تھوڑا کنٹرول بھی ہونے کی وجہ سے ہم لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ سب لوگوں کے عقیدے درست ہو گئے، ایسا نہیں ہے۔ ابھی چند دن پہلے آپ کے سنتوش نگر میں جو عرس ہوا درگاہ کا، کتنا ہنگامہ ہوا سب، اور بڑھتے جا رہا ہو ہر سال، پہلے کچھ بھی نہیں تھا، اب تین چار سال سے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ پورا باہر تک کے میلہ لگا رہے ہیں اور ہر درگاہ کا یہ حال ہے صاحب۔ کر بھلا شاہ کہتے ہیں انہوں، بھلا کرنے والے شاہ ہے، ہر گھر کا بھلا کر دیے، کر بھلا شاہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر خبر میں کوئی پوچھیں گا فرشتے تو میں کر بھلا کا ہوں بولیں گے۔ اچھا بجرا، وہی بجرا، ابھی تین چار سال پہلے ہمارے ایس ایس سی کے اسٹوڈنٹس، ٹینتھ کلاس کے اسٹوڈنٹس جو ہے ہال ٹکٹ کا زیراکس لگا لا کے کربلا شاہ کے درگاہ پہ لگا رہے تھے، پاس کرا دو۔ تو بہرحال آپ ہم سبھی جانتے ہیں اچھی طریقے سے کہ یہ درگاہوں کے اور بزرگوں کے نام سے جو شرک ہو رہا ہے یہ بدترین گمراہی ہے جو امت مسلمہ کے اندر جاری و ساری ہے، اور اس طریقے سے ہماری یہ بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کے عقائد کی اصلاح کی کوشش کریں۔ اور میں تھوڑی سی اس کے اندر نرمی پیدا کر کے بولوں گا کہ بھئی ان کی اصلاح نہیں کر سکتے تو کم از کم اپنی تو کر لیں، اپنے گھر والوں کی تو کر لیں، اپنے دوست احباب اپنے حلقوں کی تو بچا کے رکھیں عقیدے کو، ورنہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ شاہ جی بھی منتصر ہیں۔ بہرحال تو اب یہ اس طرح کے پیغمبروں کے واقعات سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ کے دربار میں پیغمبر کی بھی نہیں چلے گی۔ اور وہ شفاعت کی جو حدیث سبھی سناتے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام سب کے پاس لوگ جائیں گے، بنی آدم پوری کی پوری بھاگے گی کہ آپ ابو البشر ہیں، آپ اے نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہو کے قوم کو بچائے ہیں، اے سلیمان علیہ السلام آپ تو تخت و تاج کے بادشاہ ہیں، اے داؤد علیہ السلام آپ کو اللہ نے یہ معجزے عطا فرمائے، آپ کے ہاتھ میں لوہا نرم کر دیا۔ ایک ایک پیغمبر کو ان کے معجزے یاد دلا کر
उनसे को पूछेंगे कि अल्लाह के हुजूर हमारी सिफारिश कीजिए, सब के सब उजूर करेंगे, कोई अल्लाह के सामने ठहर नहीं सकेगा। पैगंबर आखिरुज़्ज़मान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शिफात के लिए आगे बढ़ेंगे तो डायरेक्ट अल्लाह के सामने हाजिर होने की आपकी भी हिम्मत नहीं होगी, तवील सजदा फरमाएंगे आप। हदीस में है कि इतना तवील सजदा होगा, एक हफ्ता कंटिन्यू सजदा फरमाएंगे और अल्लाह की वो हमदोसना बयान करेंगे जिन अल्फाज से उस वक्त तक किसी ने अल्लाह की हमदोसना बयान नहीं की है। उसके बाद अल्लाह ताला हुक्म देंगे कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस कीजिए, अब बस कीजिए, उठिए और अपनी उम्मत की शिफात कीजिए। ये मामला अल्लाह की ज़ात। तो मैं ये अर्ज करना चाह रहा था इब्तिदा में कि भाई अल्लाह की मारिफत होना, आज हम हुजूर की शान में गुस्ताखी हुई यकीनन हम सब के दिल को तकलीफ़ पहुँची, अहले बैत की शान में गुस्ताखी होती है दिल को तकलीफ़ पहुँचती है, बुजुर्गों की शान में गुस्ताखी होती है दिल को तकलीफ़ पहुँचती है, कुरान की शान में गुस्ताखी होती है दिल को तकलीफ़ पहुँचती है। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि जितना शिर्क हो रहा है क्या ये अल्लाह की शान में गुस्ताखी नहीं है। आज हम इहतजाजी जलसे कर रहे हैं, हुजूर की शान में गुस्ताखी करा वसीम रजी फलां फलां फलां, मस्जिद तोड़ के मंदिर बना रहा, खुदा की शान में गुस्ताखी नहीं है। और हम अब तो मान के बैठ गए भाई छोड़ दो जान दो पीछा, कब तक के पीछे फिरेंगे, 30 साल हो गए थक हार के बैठ गए। अल्लाह की शान में जब गुस्ताखी होती है तो कुरान मजीद की आयतें शायद हैं कि ज़मीन अल्लाह से इजाज़त तलब करती है कि अल्लाह आपकी ज़मीन पर आपके बंदे आपकी शान में गुस्ताखी कर रहे हैं, आप इजाज़त दीजिए मैं फट जाऊँ, जलजला आने के लिए तैयार, पहाड़ दबा देने के लिए अल्लाह से इजाज़त मांगते हैं, आसमान फट पड़ने के लिए अल्लाह से इजाज़त मांगते हैं, लेकिन अल्लाह की कुदरत उसका हिल्म उसकी बुर्दबारी उसकी कुव्वत बर्दाश्त है जो ज़मीन आसमान जो उसकी मखलूक है उसको अल्लाह काबू में रखे हुए थामे हुए हैं। वरना अल्लाह का एक ऑर्डर कुन का आ जाए तो सारी इंसानियत को एक ही सेकंड में मिटा के रखते हैं, ना बुजुर्ग काम आएंगे, ना मंदिरें काम आएंगी, ना ये गैरुल्लाह काम आएंगे, कोई काम नहीं आएगा। इसलिए जिस तरीके से बुजुर्गों और पैगंबरों की शान में गुस्ताखी के खिलाफ हम आवाज़ उठा रहे हैं, हमारा ये अव्वलीन फरीजा है कि हमारे रब की शान में जो रात दिन गुस्ताखी हो रही है उसको भी हमको समझना चाहिए। पैगंबर अल्लाह की शान में गुस्ताखी को भी बर्दाश्त नहीं करते थे, तभी तो तौहीद की तालीम उन्होंने आम की। अब इंडिया का मुसलमान हम सब, हमको तो बुत परस्ती को शिर्क भी नहीं, उनका मजहब ही छोड़ दो जान दो, इतना इजी लेके बैठे हुए हैं, लेकिन हकीकत यह है कि हमारा खामोश बैठना हमारे रब की शान में गुस्ताखी है और हमने अपने रब को सही पहचाना नहीं। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि मा कदरुल्लाह हक कद्र, तुमने अल्लाह की जैसी कदर करनी चाहिए थी की नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको तौहीद का अकीदा मजबूती के साथ इनायत फरमाए, उस पर हमेशा कायम रहने की तौफीक इनायत फरमाए। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.